हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ब्रोजीडेक्स शुगर फ्री सिरप के बारे में, जो खांसी को ठीक करने में मदद करती है। फ्रेंड्स, ये खांसी की काफ़ी अच्छी सिरप है जिसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखा गया है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे ब्रोजीडेक्स सिरप के उपयोग, फायदों के बारे में और बात करेंगे इस वीडियो में हम इसकी डोज के बारे में, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, इस सिरप को लेने से पहले क्या सावधानियां बरतनी चाहिए और बात करेंगे इस सिरप को कौन सी खांसी में यूज किया जाता है, सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको इस सिरप के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको इस सिरप के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। फ्रेंड्स, आपको बता दें, किसी भी दवा को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसे ही हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ब्रोजीडेक्स सिरप को डॉक्टर रेड्डी लैबोरेटरीज लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है, जिसकी 100 ml की सिरप को आप किसी भी मेडिकल स्टोर से 180 रुपए की MRP पर खरीद सकते हैं। अगर हम बात करें ब्रोजीडेक्स सिरप के कंपोजिशन के बारे में तो इस सिरप में टर्बोटेलिन सल्फेट, ब्रोमहेक्सिन, हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेंसन और मेंथल पाया जाता है। ये सभी दवाइयाँ मिलकर बलगम को आसानी से बाहर निकालने में मदद करती हैं। फ्रेंड्स, ये सिरप गीली खांसी यानी बलगम वाली खांसी को ठीक करने में मदद करती है। ये सिरप जमा हुए बलगम को ढीला करके आसानी से बाहर निकालने में मदद करती है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं ये सिरप कैसे काम करती है। इस सिरप में मौजूद टर्बोटेलिन सल्फेट एक ब्रोंकोडिलेटर है जो ब्रोंकी की मांसपेशियों को रिलैक्स करता है और ब्रोंकी को चौड़ा करता है, जिससे सांस लेने में आसानी हो जाती है। इस सिरप में मौजूद ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड एक म्यूकोलिटिक एजेंट है जो म्यूकस को, बलगम को पतला करके आसानी से बाहर निकालने में मदद करता है और खांसी से राहत देता है। ये सिरप एयरवेज में होने वाली एलर्जी को भी ठीक करने में मदद करती है। इस सिरप में मौजूद गुआफेंसन एक एक्सपेक्टोरेंट है जो एयरवेज को क्लियर करके, साफ करके बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। इस सिरप में मौजूद मेंथोल एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कोल्ड सेंसेशन को बढ़ाता है और गले में होने वाली जलन से राहत देता है। ये गले में ठंडक पैदा करता है जिससे जलन से राहत मिलती है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इस सिरप की डोज के बारे में। अगर हम बात करें इस सिरप की एडल्ट डोज के बारे में तो इस सिरप को दिन में 2 बार सुबह शाम 10-10 ml लेने की सलाह डॉक्टरों द्वारा दी जाती है। समस्या ज्यादा होने पर इस सिरप को दिन में 3 बार भी लिया जा सकता है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें इस सिरप को लेने से पहले कुछ सावधानियों के बारे में तो इस सिरप को अल्कोहल के साथ, शराब के साथ बिल्कुल ना लें और इस सिरप को ड्राइविंग करते समय बिल्कुल ना लें। इस सिरप को लेने के बाद कुछ लोगों को नींद आ सकती है, इसलिए इसे ड्राइविंग करते समय इस सिरप का यूज ना करें। बात करें इस सिरप से होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में तो इस सिरप को लेने के बाद कुछ लोगों को ये समस्याएं हो सकती हैं, जैसे उल्टी आना, जी मिचलाना, दस्त लगना, नींद आना और सिर दर्द जैसी समस्या हो सकती है। अगर आपको इस तरह की कोई भी समस्या होती है तो आप इस सिरप को लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से मिलें। तो फ्रेंड्स, ये थी ब्रोजीडेक्स सिरप के बारे में पूरी जानकारी। अगर आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।